अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू हुमा कुक्स। होप यू ऑल आर फाइन। आज हम बना रहे हैं बहुत ही टेस्टी चिकन टिक्का सैंडविच। हमारे पास मार्केट का बना हुआ ये चिकन टिक्का था जिसके हमने क्यूब्स बना लिए हैं। अब हम सैंडविच ब्रेड को सेंटर से काटेंगे और मायोनीज उसके ऊपर डालेंगे। अब थोड़ी केचप डालकर मायोनीज और केचप को मिक्स करके स्प्रेड कर लेंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अब ब्रेड के ऊपर हम लेटस लीफ रख देंगे, सलाद पत्ता, और जो चिकन टिक्का क्यूब्स हमने बना कर रखी थी वो डालते जाएं और स्प्रेड कर दें पूरी ब्रेड के ऊपर। बहुत ही इजी रेसिपी है, शाम के स्नैक के लिए तो बहुत परफेक्ट रेसिपी है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप मायोनीज ऊपर डाल दें और आप केचप डाल लें और थोड़ी सी मस्टर्ड सॉस भी डाल लें। और सॉसेस आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, जितना जूसी बनाना चाहें आपकी मर्ज़ी है। इसी तरह से तमाम सैंडविचेस तैयार कर लें। बहुत ही इजी रेसिपी है। चिकन टिक्का सैंडविच की ये रेसिपी अगर आपको पसंद आई हो तो फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। और मोर डिलिशियस एंड टेस्टी रेसिपीज फील फ्री टू विजिट माई चैनल, एंड इफ यू आर न्यू एट माई चैनल देन डोंट लीव विदाउट सब्सक्राइबिंग. Take care of yourself and your family. Thanks.